हेलो एवरीवन, कैसे हो? वेलकम टू अनदर वीडियोस। भाई आज का सनराइज बहुत ही खूब सुंदर दिख रहा था। मैं मॉर्निंग गया था कैकिंग करने, सोचा इसी के साथ एक नया ब्लॉग स्टार्ट किया जाए। सच बताऊं तो मेरे को रहा नहीं गया देख के। आइए आप लोग को भी दिखाता हूं, एक्सप्लेन करता हूं फुल वीडियोस में। लेट्स गो सी। तुम हो तो सुबह नहीं है, तुम हो तो शाम हंसी है, एक दुनिया सपनों सी है। तुम हो तो इस पे यकीन है,